Dear student, welcome back to Dr. Srikanth Pharmacy channel. Please like, share, subscribe and hit the bell icon for the latest pharmacy video. So today we came with the topic retail trade. Continuation with the last video, we explained in detail the wholesale trade. That is one of the example comes under the indirect selling. So it is also another example which comes under the indirect selling in channels of distribution. So retail trade means, as usual, buying and selling, buying from the wholesaler, buying from the producer and selling to the customer in the required quantity, with a margin of profit, so that is called as a trade. Here the retail is nothing but a very low quantity to the selling to the customer. Okay, so this retail trade is there, it is in a final stage of a distribution of goods to ultimate consumer. Here retail trade or retail business are nothing but directly consumer are receiving the goods. Usually retailers will purchase from the wholesaler or maybe producer, okay, and finally he will be sold into the consumer or the customer. And retailer are a major link between the wholesaler as well as the customer, is a major link point. Sometimes retailer, when purchases goods from the producer, so he is become as a middleman for the producer and the consumer. So that is a very much important. Once again I am repeating, so retailer are the middleman for the wholesaler as well as the consumer. Similarly, retailer are the middleman for the producer as well as the consumer when the retailer are purchased from the directly from the producer. So is a major important for the promoting of any goods in the market, because if the more the retailer active, more the retailer are perfect in the profession or the trading, then what happen, the customers will be more and the business will also more and the profit is also more. So hence this retail trade is very, very much important. Okay, so let me discuss what are the important functions of a retail trader. So the major function, like in wholesale, here also the assembly of goods. मतलब क्या हो जाता है, जो retailer रहता है ना, जो retail में बेचने के लिए उनको क्या क्या ज़रूरत है, वो सारे चीज़ समझ लीजिए, wholesaler 1, wholesaler 2, wholesaler 3, प्रोड्यूसर 1, प्रोड्यूसर 2, इस तरह से हर जगह पे ये गुड्स लाके अपना दुकान में रख के रिटेल में बेचता है ना, उसको बोलते हैं असेंबलिंग ऑफ गुड्स एज एन मेजर फंक्शन ऑफ द रिटेलर. ट्रांसपोर्टेशन, सो होलसेलर जब बेचता है रिटेलर को, रिटेलर जो रहता है ना कस्टमर को होम डिलीवरी डिस्ट्रीब्यूशन करता, इसलिए उसको बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन. अच्छी तरह से जो भी प्रोडक्ट ज़रूरत पड़ता है कस्टमर को, अगर उनके पास स्टॉक नहीं रहे तो वो खुद होलसेलर से मंगवा के कस्टमर घर को जाके डिलीवरी करता है, उसको बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन. ओके, स्टोरेज करना भी बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है रिटेलर को. क्यों बोले तो, अगर अच्छी तरह से स्टोरेज रहे तो कस्टमर कितना भी आने दो, आपका व्यापार अच्छी तरह रहता है. अनइंटरप्टेड सप्लाई टू द कस्टमर, ये बहुत ज़रूरी रहता है. कस्टमर आने के बाद आपके पास स्टॉक नहीं बोलना, वो गलत है. उससे क्या हो जाता है, इम्पैक्ट बहुत गलत हो जाता है और कस्टमर दूसरे टाइम आने के लिए उनको भी एक मौका नहीं मिलेगा. सो आप अगर अच्छी तरह से स्टोरेज स्टॉक रख दिए तो कस्टमर को सेटिस्फाइड हो सकता. क्रेडिट फैसिलिटी, ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है हर बिजनेस में, होलसेल रहने दो या रिटेल रहने दो, हर जगह पर क्रेडिट फैसिलिटी रहता है. चंद लोग एम्प्लॉयज रहते, चंद लोग डेली वेजेस जॉब करने वाले रहते. जैसे एम्प्लॉयज रहे तो उनके पास पैसा ज़्यादा नहीं रहता, जैसे ही सैलरी आते उनको वो क्रेडिट जो भी लिया रहता है ना उनको देते हैं. जिस तरह से आप क्रेडिट का फैसिलिटी करते आपका व्यापार भी बढ़ जाता है. ओके, रिस्क बियरिंग, जैसे मैंने बोला क्रेडिट फैसिलिटी आप जितना देते उतना रिस्क भी ज़्यादा होता है रिटेलर को. क्यों बोले तो, चंद कस्टमर महीना सही से उनका जो क्रेडिट और बैलेंस जो भी रहता है वो क्लियर करते, चंद लोग नहीं करते. और चंद कस्टमर कैसे रहते, प्रेस्क्रिप्शन लेते, जो भी प्रेस्क्रिप्शन के हिसाब से वो दवा ले लेते,
दो दिन लेते, उसके बाद वो प्रिस्क्रिप्शन बंद कर देते, जो भी दवा बचता फिर रिटेलर को वापस दे देते। ऐसे चीज़ बहुत रिस्क रहता है रिटेलर वन को, वो भी मैनेज करना पड़ता है रिटेलर को। मार्केट रिसर्च ये बहुत ज़रूरी है, क्यों बोले तो रिटेलर के पास लाखों लोग आते हैं दूसरी दूसरी जगह पे, हर लोगों का हर ख्वाहिश अलग रहता है। इससे क्या हो जाता है, इन्फॉर्मेशन बहुत ही अच्छा मिल जाता है रिटेलर को थ्रू द कस्टमर। वही इन्फॉर्मेशन अगर कन्वे कर दिए तो होलसेलर को और प्रोड्यूसर को, जिस तरह से अपेक्षा है लोगों के लिए उस तरह से मैन्युफैक्चरर और प्रोड्यूसर विल मेक द गुड्स फॉर सेटिस्फाइंग द दिस थिंग्स। ओके, सो दैट इज़ एन ए मेजर इम्पॉर्टेंट। सो रिसर्च इज नथिंग बट अनालाइजिंग द कस्टमर इंटरेस्ट, customer interest, what they want, how they want, okay? So what the price wise they are seeing, or the quality wise seeing, or quantity wise seeing, that thing is a learning is from the market research. What are the major advantages of the retail trade? Like wholesaler, the retail trade is also very much important for the advantages, because two types are there. One with the retailer, how much of the producer as well as the wholesale will be advantageous. Another with respect to retailer to the customer, how much it is an the advantages are there. We'll discussing one by one. So first one we are discussing retailer with respect to producer or wholesaler. Matlab retailer se producer or manufacturer and wholesaler ke liye kya kya fayda hai bolke. So ये रिटेलर आर द लास्ट लिंक बिटवीन द प्रोड्यूसर एज वेल एज द कंज्यूमर आर कस्टमर। ओके, बिकॉज द फाइनल डिस्ट्रीब्यूशन इन्हों ही करता है, जितना होलसेल के होलसेलर के पास गुड्स रहने दो या प्रोड्यूसर के पास गुड्स रहने दो, सेल्स ज़्यादा करना बोले तो रिटेलर ही मेन इंपॉर्टेंट रहता है। जितना रिटेलर कम्युनिकेशन अंडरस्टैंडिंग सेल्स बिजनेस एक्टिविटी अच्छा करता है, उतना फ़ायदा प्रोड्यूसर को भी अच्छा रहता है, होलसेलर के लिए भी अच्छा रहता। रिलीव्स द होलसेलर जॉब, क्यों बोले तो जो भी बूस्टिंग करना है कस्टमर को, रिटेलर इज मेन इम्पॉर्टेंट, बिकॉज रिटेल कस्टमर्स आर वेरी वेरी ट्रस्टिंग टू द रिटेलर ओनर्स, वेर एज इन होलसेलर दे आर नॉट, रिटेलर विल नॉट बी ट्रस्टिंग ऑन टू द होलसेलर, ओनली फ्यू केसेस, रिमेनिंग ऑल केसेस दे विल नॉट बी ट्रस्टिंग ऑन दैट। बट यहाँ पे क्या हो जाता है, रिटेलर में ज़्यादातर सोल प्रोप्रेटरशिप रहने से क्या हो जाता है, सो जो पब्लिक जो अटैचमेंट रहता है रिटेलर फार्मासिस्ट और ओनर को और कस्टमर को बहुत ही ज़्यादा रहता है। सो इसलिए ये जो फ़ायदा रहता है, होलसेलर का हेडेक कम हो जाता है सेल्स करने का उनका प्रोडक्ट, हेल्प्स टू सेल्स ऑफ ए न्यू प्रोडक्ट। जैसे समझ लीजिए कौन सा भी न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करने के बाद होलसेलर नहीं बेच सकता आसान से, या प्रोड्यूसर भी नहीं बेच सकता आसान से, अगर वही चीज़ हम लोग रिटेलर को दिए तो रिटेलर से ट्रस्ट करने वाले कस्टमर्स बहुत ज़्यादा रहते हैं। अगर चाहिए तो आज कौन सा तो एक मेडिसिन चाहिए, वो कंपनी का नहीं रहे तो दूसरा कंपनी है बोल के रिटेलर कन्विंस कर सकता, लेकिन प्रोड्यूसर नहीं कन्विंस कर सकता या होलसेलर नहीं कन्विंस करता, क्यों बोले तो कस्टमर विल बिलीव ऑन द रिटेलर। सो इससे क्या हो जाता है, प्रोड्यूसर और होलसेलर को बहुत ही फ़ायदा होता है। जो भी न्यू प्रोडक्ट रहता अगर जितना जल्दी हम लोग रिटेलर के पास पहुँचा दिए तो रिटेलर वो जो प्रमोट करता है ना उससे बहुत ज़्यादा फायदा रहता है। फीडबैक इज़ वेरी वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर द प्रोड्यूसर एज वेल एज द होलसेलर, बिकॉज एवरी कस्टमर विल गिव्स द वन आर द अदर द इंटरेस्ट एंड अनइंटरेस्ट आर लाइक एंड डिसलाइक, सो दीज थिंग्स विल बी मोर इम्पॉर्टेंट फॉर आर द प्रोड्यूसर एज वेल एज द होलसेलर, बिकॉज अकॉर्डिंग टू द विश एंड विल ऑफ द कस्टमर सेटिस्फैक्शन ऑफ द प्रोड्यूसर इज द मेन इंटेंशन। सो टू स्टैंड इन द मार्केट इट इज़ वेरी एसेंशियल दैट the customer has to be satisfied with the company product. Okay, so that is why feedback another important. Sometime advance payment is given to the producer as well as the wholesaler. जैसे समझ लीजिए stock बहुत कम होने के बाद market में क्या हो जाता है, सो रिटेलर क्या कर देता है, होलसेलर को एडवांस पैसा देता है या प्रोड्यूसर को एडवांस पैसा देको वो आइटम लाना पड़ता है, ये भी उनको फ़ायदा ही करता है होलसेलर रहने दो या प्रोड्यूसर रहने दो। ओके, सो दीज आर द सम एडवांटेजेस विथ रेस्पेक्ट टू रिटेलर टू द होलसेलर आर द प्रोड्यूसर, एंड दीज आर द सम एडवांटेजेस रिटेलर टू द कंज्यूमर आर द कस्टमर। स्मॉलेस्ट पॉसिबल क्वांटिटी कैन बी डिस्पेंसिंग टू द कस्टमर, यहाँ पे कस्टमर को एक टैबलेट होना है तो एक टैबलेट देते, दो टैबलेट होना बोले तो दो टैबलेट देते, ये बहुत ही फायदा रहता है।
ओके, इसलिए वी कैन से दैट स्मॉलेस्ट पॉसिबल क्वांटिटी टू कंज्यूमर। यहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन में आपको 10 टैबलेट रहता है, फिर भी पेशेंट आप कस्टमर नहीं लेते, रिटेलर क्या करता है, जितना फाइनेंस के लिए उनका सहूलत है उनके हिसाब से उन्हों देता है। जितना भी समझाई हो वो मेडिसिन इतना इम्पोर्टेंट है, वो है ये बोले तो भी लोग समझने वाले रहते हैं, नहीं समझने वाले रहते हैं। जब कुछ लोग फाइनेंस के लिए प्रॉब्लम रहता है, कुछ लोग फाइनेंस रहते भी लेने के लिए कुछ प्रॉब्लम रहता है, इसलिए जो रिटेलर रहता है ना बहुत ही सहूलत करता है कस्टमर को, आपको कितना चाहिए कितना क्वांटिटी होना उतना ही ले सकते हैं। लार्ज वेराइटी ऑफ गुड्स हैज़ टू बी मेंटेन। यहाँ पे रिटेलर क्या करता है, एक नहीं 10 रकम का कंपनी का, 10 क्वालिटी का, 10 वेराइटी का स्टॉक रखना पड़ता है। इससे क्या हो जाता है, कस्टमर को बहुत आसान हो जाता है, उनका मनपसंद का चीज़ आराम से ले सकते। जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ एग्जांपल, इनो रहता है, इनो पाउडर में अगर कितना फ्लेवर से पूरे चीज़ हम लोग रख दिए तो कस्टमर को कौन सा फ्लेवर हो ना वो आसान से ले लेता। यही बोलते द बहुत बहुत वेराइटीज ऑफ गुड्स इज मेंटेनिंग इन द रिटेलर दैट विल बी अल्टीमेटली हेल्पफुल फॉर द कंज्यूमर्स। पर्सनल कॉन्टैक्ट्स विद द कंज्यूमर यहाँ पे बहुत ज़रूरी रहता है, बहुत ही पर्सनल कॉन्टैक्ट रहता है रिटेलर विद द कस्टमर। पर्सनल कॉन्टैक्ट मतलब जैसे फैमिली कॉन्टैक्ट्स, रिलेशन भी रहते हैं, दोस्ता रहते हैं, इससे क्या हो जाता है उनका कॉन्फिडेंस लेवल ज़्यादा रहता है जो कस्टमर्स से विद वो दुकान वालों को। एडवाइस सूटेबिलिटी यूज़ मेंटेनेंस एंड प्रोडक्ट, बहुत सारे जगह पे क्या हो जाता है, एक नहीं मिले तो दूसरा कैसा करना, क्या नए ना उसके लिए एडवाइस देते सूटे, अगर वो नहीं रहे तो फिल वक्त ये यूज़ करो, ऐसे जैसे सलाह देते हैं ना उससे क्या हो जाता है कस्टमर को बहुत ही बेनिफिट होता है। समझ लीजिए आपको मालूम है कोविड सिचुएशन में N95 मास्क लास्ट ईयर 2000, 15000, 1000 तक N95 मास्क भेजे, आते आते उसका क्या हो गया है, उसका अल्टरनेट भी बन गया, उसका रेट भी कम हो गया है। सो ये होता है तो इससे क्या हो जाता है, ये जो फार्मासिस्ट कन्विंस करता है ना द पेशेंट को, बहुत ही अच्छा सलाह देता है, उसको ट्रस्ट भी ज़्यादा करते। होम डिलीवरी टू कंज्यूमर, आजकल देखिए आप जस्ट व्हाट्सअप कर दीजिए आपको क्या दवा होना, आपको घर को विद इन 1 आवर आपको मिल जाता है, इतना सहूलत रिटेलर कस्टमर्स को कर देते। क्रेडिट फैसिलिटी तो बहुत ही करते, चंद लोगों को पैसा रहता है चंद लोगों को पैसा नहीं रहते भी उनका सहूलत सही मैनेज कर देते। सो इसलिए क्रेडिट फैसिलिटी बहुत हेल्पफुल फॉर द कस्टमर। कैश डिस्काउंट, चंद लोग रहते कैश डिस्काउंट भी देते मेडिकल स्टोर वाले, आप जेके मेड प्लस है, मेडविन है, अपोलो है, वो बड़ा बड़ा अक्षर में लेकर रहते हैं 10% डिस्काउंट, 5% डिस्काउंट। सो दीज थिंग्स विल ऑल्सो हेल्पफुल फॉर द कंज्यूमर्स। फ्रेश एंड लेटेस्ट प्रोडक्ट, कस्टमर के पास थोड़ा थोड़ा स्टॉक रहने से क्या हो जाता है, हमेशा फ्रेश स्टॉक मिल जाता है, हमेशा फ्रेश स्टॉक मिल जाता है। इससे कस्टमर को क्या हो जाता है, उसका जो जैसे ही समझ लीजिए मेडिकल का रहता है एक्सपायरी डेट अगर ज़्यादा रहे तो लोग पसंद करते ज़्यादा क्वांटिटी में लेने का, 1 महीना 2 महीने रहे तो पसंद नहीं करते। डे नाइट सर्विस टू द कस्टमर, स्पेसिफिकली दी प्रोफेशन ऑफ फार्मेसी जो रहता है ना, आप देखिए बहुत सारे मेडिकल स्टोर 24 आवर सर्विस करते, 24 आवर सर्विस करते, इससे क्या हो जाता है लोगों को हर टाइम दवा का कुछ प्रॉब्लम ही रहता है। सो इससे रिटेलर को उनका भी बिजनेस फ़ायदा होता है, सोशल सर्विस करे जैसा समझ में, सोशल सर्विस करे जैसा उनको भी हेल्प हो जाता है। मैं समझता हूँ एक क्लास से आपको बहुत ही सरल से रिटेल ट्रेड बोले तो कैसा, उसका एडवांटेजेस टूवर्ड्स द होलसेलर, प्रोड्यूसर, कस्टमर, अलॉन्ग विथ व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ द रिटेलर, आपको बहुत ही सरल से समझ में आया। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।